हेलो गाइस, यू वाचिंग हिडन वर्क पर मित्र सागर तो आ गया तुम्हारा भाई को नए वीडियो के साथ। सो इंट्रोड्यूस वीडियो वी आर गोइंग टू अनबॉक्स दिस कॉस्मिक वाइट ब्लैक आई CB GK03 मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। सो यार वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं तुमको एक बात बता देता हूँ कि तुम्हारा भाई ने इस कीबोर्ड की पहले अनबॉक्सिंग करके रख ली थी, ठीक है, पहले शूट कर लिया है तुम लोगों के लिए। सो अभी इस कीबोर्ड को मैं ऑलरेडी 2 मंथ्स यूज़ कर चुका हूँ, तो अब तुम्हारा भाई इस कीबोर्ड के बारे में तुमको आराम से प्रोज एंड कॉन्स के बता पाएगा। चलो पहले तुम इसकी अनबॉक्सिंग देखो, उसके बाद हम लोग बात करेंगे इसके प्रोज एंड कॉन्स की। सो विदाउट एनी फर्दर डिले लेट्स स्ट्रेट जंप इनटू द वीडियो। तो ऐसा कुछ दिखता है हमारा ये कीबोर्ड का बॉक्स। तो फर्स्ट शाउट आउट टू कॉस्मिक बाइट कि इतनी अच्छी कंडीशन में मेरे पास ये बॉक्स आया है। और यहाँ पे लेफ्ट में कुछ स्पेक्स दिए गए हैं। हमें इसमें USB इनपुट देखने को मिलता है, ठीक है, एक वायर्ड कीबोर्ड है ये। RGB लाइटिंग देखने को मिलती है, ठीक है, कस्टमाइजेबल RGB लाइटिंग है। तो देख सकते हो यहाँ पर जैसे फ्रंट पे लिखा है ब्लैक आई, जो कि हमारे कीबोर्ड का नाम है। सो ये एक ब्लू स्विच गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड है और आपको ऑल की एंटी गोस्टिंग देखने को मिलती है, ठीक है, ब्रेडेड केबल है इसमें। और ये पीछे की तरफ भी हमारे कुछ स्पेक्स मेंशन किए, तो ये स्पेक्स मैं आपको बारह बता दूंगा। तो चलो करते हैं इस कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग। सो बॉक्स ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरह की पैकिंग देखने को मिलती है। तो यार काफ़ी अच्छी तरीके से कीबोर्ड को पैक किया गया है, ठीक है, काफ़ी सेफ्टी से पैक किया गया है, तो काफ़ी डैमेज के चांसेस कम हो जाते हैं, ठीक है, ट्रांसपोर्टेशन में। तो काफ़ी बढ़िया पैकिंग लग रही है देखने में। तो फर्स्ट यहाँ पर जो आपको देखने को मिलता है वो हमारा रिस्ट रेस्ट। काफ़ी काम आएगा ये आपको जब आप लंबे टाइम तक कीबोर्ड यूज़ करते हैं। तो अभी इसको रखते हैं साइड में। देन जैसा कि देख रहे हैं कि हमारे यहाँ पर केबल देखने को मिल रही है हमें कीबोर्ड की। तो एक ब्रेडेड केबल है और नीचे है हमारा एक कीबोर्ड। तो निकालते हैं इसको बाहर। सो ऐसा है हमारा कुछ ये कीबोर्ड। इसको अभी रख देते हैं साइड में। देन आपको देखने को मिलता है हमारा इसमें की कैप पुलर और ये देखने को मिलती है हमारी दुश्मन कागज पत्री। तो ये सब कुछ हमको देखने को मिलता है बॉक्स के अंदर। तो हमें देखने को मिलता है हमारा कीबोर्ड, देन एक रिस्ट रेस्ट, एक की कैप पुलर और हमारी यूज़र मैनुअल। सो फर्स्ट स्टार्ट करें कीबोर्ड से। तो यार फर्स्ट लुक में कीबोर्ड देखा जाए तो बहुत ही प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी है, ठीक है, काफ़ी अट्रैक्टिव कीबोर्ड लगता है। सो ऊपर की तरफ आपको मेटेलिक बिल्ड क्वालिटी मिलती है और टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे देखें हमें कॉस्मिक बाइट की ब्रांडिंग देखने को मिलती है। देन टॉप राइट में हमें लॉक कीज के LED इंडिकेटर्स देखने को मिलते हैं। सो कीबोर्ड में जो हमारी कीज़ का एलिवेशन है ये भी काफ़ी अच्छा एलिवेशन हमको देखने को मिलता है। तो काफ़ी अच्छी एलिवेटेड कीज़ है। तो आप जब इस पर टाइपिंग वगैरह करेंगे, ठीक है, गेमिंग वगैरह करेंगे तो आपको काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस फील होगा। देन कीबोर्ड के बैक पर देखें तो हमको ये बहुत सारी रबर ग्रिप्स देखने को मिलती हैं, जिससे कि आपको एक सरफेस पे अच्छी ग्रिप मिलेगी, आपको कीबोर्ड ज़्यादा स्लिप नहीं होगा। देन यहाँ पर आपको एलिवेशन स्टैंड्स भी देखने को मिल जाते हैं, जिसको कि आप ओपन करके कीबोर्ड को 10 to 20 डिग्री का एलिवेशन दे पाएंगे सरफेस से। सो कीबोर्ड के लेफ्ट और राइट में हमें कॉस्मिक बाइट की ब्रांडिंग देखने को मिलती है, जो कि बैकलाइट है। तो इसमें आपको 2 तरह के इफेक्ट देखने को मिलते हैं। तो या तो आप इसमें स्टिल मोड लगा सकते हैं या फिर आप इसमें ब्रीदिंग मोड लगा सकते हैं और आपको इसमें एक सिंगल ब्लू कलर देखने को मिलता है। देन बात की जाए कीबोर्ड के की कैप्स की, तो यार यहाँ पर हमें डबल इंजेक्शन शॉर्ट की कैप्स देखने को मिलती हैं। सो ये जो की कैप्स हैं काफ़ी अच्छी क्वालिटी के प्लास्टिक से डिज़ाइन की गई हैं। तो मुझे नहीं लगता आपको कोई दिक्कत आने वाली लंबे टाइम तक इन कीज़ में। और क्योंकि ये डबल इंजेक्शन शॉर्ट की कैप्स हैं तो इसमें जो लेटर्स की प्रिंटिंग होती है ये कभी भी आपके निकलने नहीं वाली है। सो इसमें जो की कैप्स आपको देखने को मिलते हैं ये चेरी MX कंपैटिबल की कैप्स हैं। तो अगर आप कभी भी अपने की कैप्स को चेंज करना चाहते हैं, अपने कीबोर्ड का लुक चेंज करना चाहते हैं, तो आप इजीली इन की कैप्स को चेंज कर पाएंगे। तो आप चेरी MX कंपैटिबल की कैप्स लाकर अपने कीबोर्ड में इंस्टॉल कर सकते हैं। सो इसमें हमें ओटेमू के ब्लू की स्विचेस देखने को मिलते हैं, जो कि काफ़ी अच्छे की स्विचेस हैं। सो अगर आप लोग की स्विचेस से फैमिलियर हैं तो आपको पता होगा कि सबसे ज़्यादा जो क्लिकी और टेक्टाइल फीडबैक होता है वो हमारे ब्लू स्विचेस का होता है। सो इस कीबोर्ड में हमें जो ये स्विचेस देखने को मिलते हैं ऑटो स्वैपेबल नहीं है। सो अपन को इन स्विचेस को कीबोर्ड से निकालने का ट्राई नहीं करना है, नहीं तो आपका कीबोर्ड डैमेज हो सकता है।
अगर आप इनको रिमूव करना चाहते हैं तो आपको फर्स्ट इनको अनसॉल्डर करना पड़ेगा, उसके बाद ही आप इनको रिमूव कर पाएंगे। सो कीबोर्ड के केबल की बात की जाए, हमें जो इसमें यूएसबी कनेक्टर देखने को मिलता है वो गोल्ड प्लेटेड यूएसबी कनेक्टर देखने को मिलता है, तो हमें इसमें ब्रेडेड केबल देखने को मिलती है, तो काफ़ी बढ़िया बात है। लॉन्ग टर्म में आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, केबल हमारे डैमेज होने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे क्योंकि ब्रेडेड है, तो काफ़ी लंबे टाइम तक आपकी केबल चलेगी। सो ये थे हमारे कीबोर्ड के कुछ फीचर्स। सो अब मैं आपको इस कीबोर्ड का साउंड सुनाता हूँ कि कैसा कुछ आपको साउंड आएगा इस कीबोर्ड का जब आप टाइपिंग वगैरह इस पर करेंगे, गेमिंग करेंगे। सो लेट्स मूव ऑन टू द साउंड टेस्ट। देन नेक्स्ट कीबोर्ड के बाद आपको बॉक्स में देखने को मिलता है रिस्ट रेस्ट। तो रिस्ट रेस्ट की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, ठीक है, और आपको इस पे मैट फिनिश देखने को मिलती है, तो काफ़ी स्मूथ सरफेस है, काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है देखने में, और काफ़ी बढ़िया क्वालिटी की प्लास्टिक यूज़ की गई इसको बनाने के लिए, ठीक है, काफ़ी स्टडी फील होता है। और अच्छी बात ये है कि डिटैचेबल रिस्ट रेस्ट है, तो आप कभी भी अपने ज़रूरत के हिसाब से इसको अटैच कर पाओगे और डिटैच कर पाओगे। और अगर हमको थोड़ा इसमें पैडिंग देखने को मिल जाती है और भी अच्छी बात होती, ठीक है, हाथों को थोड़ा ज़्यादा रिलैक्स मिलता है, रिस्ट को ज़्यादा रिलैक्स मिलता है, पर कोई बात नहीं, इतने प्राइस में इतना तो हम कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है, और पैडिंग के बिना भी बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है। देन नेक्स्ट देखें तो हमें ये बॉक्स में मिलता है की कैप पुलर, तो इससे आप इजीली अपने कीबोर्ड की कैप्स को रिमूव कर पाएंगे। सो इसको यूज़ करना काफ़ी ईजी है, आपको अपनी की के ऊपर इसको रखना है, देन अंदर की तरफ पुश करना है, तो आपको एक क्लिक का साउंड आएगा, देन उसके बाद आप अपने की कैप्स को पुल कर पाएंगे। सो नेक्स्ट हमें हमारे बॉक्स में देखने को मिलती है यूज़र मैनुअल। तो आपको इस यूज़र मैनुअल के अंदर कीबोर्ड के सारे फीचर्स के बारे में इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, तो सारे जो हमारे लाइटिंग इफेक्ट्स हैं, ठीक है, सारे जो मोड्स हैं, कैसे उनको चेंज करना है, कैसे कस्टमाइज़ करना है, आप कैसे अपने प्रोग्रामेबल मोड्स को यूज़ कर सकते हैं, सब कुछ सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस यूज़र मैनुअल के अंदर मिल जाएगी। और तुम्हारा भाई तो वैसे बताने वाली है वीडियो में, तो वीडियो देखो, कोई दिक्कत नहीं है। सो यार ये थी हमारे कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग। तो यार अब बात करते हैं कि हम लोग इस कीबोर्ड में क्या क्या बैकलाइटिंग इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं। सो यार बैकलाइट इफेक्ट बताने से पहले ना मैं तुम लोगों को 3 बात बताता हूँ इस कीबोर्ड के बारे में। फर्स्ट, आप जब भी इस कीबोर्ड में किसी भी तरह के इफेक्ट को लगाते हैं ना, तो आप उस इफेक्ट में उसकी ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर सकते हैं यूजिंग फंक्शन एंड अप एंड डाउन एरो कीज। तो इसमें आपको 3 लेवल का ब्राइटनेस कंट्रोल देखने को मिल जाएगा। सेकंड, आप जब भी इसमें किसी ऐसे इफेक्ट को लगाते हैं जिसमें कि एक सिंगल बेस कलर है, तो उसमें आप उस पर्टिकुलर कलर को भी इस कीबोर्ड में चेंज कर पाएंगे। तो इसमें हमें 7 कलर्स देखने को मिलते हैं, तो उन 7 कलर्स के बीच में आप स्विच कर पाएंगे उस इफेक्ट में। एंड थर्ड, जब भी आप किसी ऐसे इफेक्ट को लगाते हैं जिसमें किसी भी टाइप का ट्रांसिजन है, तो ऐसे में आप उस ट्रांसिजन की स्पीड को भी कंट्रोल कर पाएंगे। सो यूजिंग फंक्शन है राइट एंड लेफ्ट एरो कीज, आप उसकी स्पीड को कम ज्यादा कर पाएंगे। तो इसमें हमें 4 लेवल का स्पीड कंट्रोल देखने को मिलता है। सो यार अब बात करें बैकलाइटिंग इफेक्ट्स की, तो हमें इस कीबोर्ड में 13 बैकलाइटिंग इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं, जो कि काफी ज्यादा होते हैं, जो कि कुछ ऐसे हैं, देखो। सो यार इन 13 बैकलाइट इफेक्ट्स के अलावा भी हमें इस कीबोर्ड में 8 गेमिंग मोड्स भी देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि गेमिंग कीबोर्ड है। सो कुछ ऐसे हमें 8 गेमिंग मोड्स देखने को मिलते हैं।
सो यार ये 8 गमी मोड्स के अलावा हमें इस कीबोर्ड में 3 प्रोग्रामेबल मोड्स भी देखने को मिल जाते हैं, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है। तो अगर आपको इनमें से कोई भी इफेक्ट पसंद नहीं आया तो तुम कोई दिक्कत नहीं है, अपने मन से इफेक्ट बना सकते हो, ठीक है। तो तुम चाहो 4 की पीली कर लो, 4 की नीली कर लो, जो तुम्हें करना है वो कर सकते हो। तो आराम से आपने 3 प्रीसेट्स को इसमें बना पाओगे और ब्लैंक शॉट्स मिलते हैं उनमें सेव कर पाओगे। तो जैसे कि आप जो इनबिल्ट इफेक्ट है उनको अपने कीबोर्ड पर लगाते हो, तो वैसे ही आप खुद के 3 प्रीसेट्स को भी कीबोर्ड पर सेट कर पाओगे। तो ये भी एक बढ़िया ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। सो यार ये सब था कीबोर्ड के बारे में, सब कुछ मैंने तुमको बता दिया है। सो नाउ लेट्स मूव ऑन टू द प्रोज एंड कॉन्स। फर्स्ट अगर प्रोज की बात की जाए तो आपको ये कीबोर्ड यार 3000 के अंदर में देखने को मिलता है, जो कि बहुत ही बढ़िया बात है कि तुमको ऐसी क्वालिटी का, ठीक है, ऐसी प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी का कीबोर्ड इतने सारे फीचर्स के साथ अंडर 3000 देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत ही बढ़िया बात है। सो इस कीबोर्ड की क्या यार प्राइस थोड़ी वेरी करती रहती है, तो जनरली आपको 3000 के अंदर ही देखने को मिल जाएगा, पर कभी कभी 3000 या फिर 3500 तक भी कीबोर्ड चला जाता है। सो अगर 3500 समथिंग का ये कीबोर्ड मिल रहा है तब भी आप इस कीबोर्ड को कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि यार 3500 की रेंज में भी ना इस कीबोर्ड को लेना बिल्कुल वर्थ है। उस रेंज में भी आपको इससे बेहतर कीबोर्ड नहीं मिलेंगे, तो उस रेंज में भी अगर आपको ये कीबोर्ड मिल रहा है तो आप बिल्कुल इस कीबोर्ड को ले सकते हो। सो सेकंड एडवांटेज की यार बात की जाए ना तो आपको एक कीबोर्ड देखने को मिलता है ये कि फुल RGB कीबोर्ड है, तो आप इसकी लाइट को अपने हिसाब से फुली कस्टमाइज कर सकते हो, ठीक है। देन थर्ड एडवांटेज यार इसमें कि आपको रिस्ट पैड देखने को मिलता है, रिस्ट रेस्ट देखने को मिलता है। देन फोर्थ यार इसमें एडवांटेज लगा इस कीबोर्ड में मेरे को कि यार इसमें जो राइट एंड लेफ्ट की तरफ एजेस पे आपको जो लाइटिंग देखने को मिलती है, जो कॉस्मिक लाइट की ब्रांडिंग है, तो यार काफी कूल लगता है उसकी वजह से कीबोर्ड साइड से ना, तो किसी की नजर पड़ती है साइड से देखता है तो काफी कूल कीबोर्ड लगता है, तो ये भी अच्छी बात है। देन नेक्स्ट यार इस कीबोर्ड का एडवांटेज है कि एक फुली प्लग एंड प्ले कीबोर्ड है, ठीक है। तो मतलब आपको किसी भी तरह के सॉफ्टवेयर को सेटअप करने की जरूरत नहीं है इस कीबोर्ड को कंट्रोल करने के लिए। एंड लास्ट एडवांटेज यार मुझे इस कीबोर्ड का लगा कि इस कीबोर्ड पे हमें हॉटकीज भी देखने को मिल जाती हैं और आपको अदर मीडिया फंक्शन कीज भी देखने को मिल जाती हैं। सो यार अब बात करें कॉन्स की ना इस कीबोर्ड की, तो यार मैं सच बताऊं ना, अगर इस कीबोर्ड की प्राइस को देखें ना, इसमें कॉन्स निकालना सही बात नहीं है, पर हम तो ठहरे इंसान, हमारा काम ये कमियां निकालना, तो चलो कोई बात नहीं, बिल्कुल चूस लेंगे हम, ठीक है, बिल्कुल वैल्यू निकालेंगे 3000 में भी, ठीक है, हमको बिल्कुल 3000 में सबको चाहिए इस कीबोर्ड में, तो हम कमियां भी इसमें निकाल देते हैं। तो यार देखो एक कमी मुझे इस कीबोर्ड में क्या लगी ना, जैसे इस कीबोर्ड में सारी कीज पे लाइट है पर इसमें आपको स्पेस बार पे लाइट देखने को नहीं मिलती है, पर मार्केट में ऐसे कीबोर्ड आते हैं जिन पर सारी कीज पे लाइट अवेलेबल रहती है स्पेस बार पे भी, तो वो कीबोर्ड मुझे ज्यादा अट्रैक्टिव लगते हैं देखने में, तो उससे फंक्शनैलिटी में कोई दिक्कत नहीं आती है, और यार हाँ थोड़ी कूलनेस कम होगी, अगर स्पेस बार सबसे बड़ी की थी उस पर भी लाइट होती तो अच्छा होता। देन नेक्स्ट जो इसमें ड्रॉबैक मुझे लगा वो यार इसमें प्रोग्रामेबल कीज हमें देखने को मिलती तो अच्छी बात होती, हॉट कीज मिलती है, मतलब शॉर्टकट्स कीज तो हैं कुछ फीचर्स के लिए, पर अगर हम उन कीज को रीमैप कर पाते अपने हिसाब से फंक्शन की पर सेट कर पाते हैं तो काफी बढ़िया बात होती। एंड लास्ट ड्रॉबैक जो कि मुझे इस कीबोर्ड में लगा, जो कि पॉसिबल हो सकता था, कि यार हमें इस कीबोर्ड में हॉट स्वैपेबल की स्विचेस देखने को नहीं मिलते हैं, ठीक है। तो अगर यार हॉट स्वैपेबल की स्विचेस देखने को मिलते ना तो काफी बढ़िया बात हो जाती, पर नहीं है, तो यार इसकी प्राइस को देख के चलो थोड़ा कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं, पर ऐसे कीबोर्ड्स आते हैं अंडर 3000 जिनमें आपको हॉट स्वैपेबल कीज देखने को मिल जाएंगी। सो प्रोज एंड कॉन्स यार मैंने तुम्हें इस कीबोर्ड के बता दिए हैं, जो लोग भी कीबोर्ड से फैमिलियर हैं, जो इन टर्म्स को जानते हैं उनको समझ आ गया होगा, और जिन लोगों को नहीं आया है तो मैं उनके लिए बता दूं कि तुम्हारा भाई है सब कुछ, टेंशन मत लो, तुम्हारे भाई ने सब कुछ कवर करके रखा है तुम लोगों के लिए। सो यहाँ कहीं पे भी आई बटन में तुम लोगों को वीडियो मिल जाएगा कि तुम्हारे भाई ने वीडियो बना के रखा है एवरीथिंग अबाउट कीबोर्ड, तो तुमको सब चीज़ें जो भी मैंने इस वीडियो में बताया, कुछ टर्म्स तुमको समझ में नहीं आई हो क्या बात कर रहा है तुम्हारा भाई, क्या है व्हाट्सएप वगैरह, जो भी टर्म्स तुमको नहीं समझ में आ रही है, ठीक है, तो ये मैंने आई बटन में वीडियो दे दिया है, उसको जाके देख लो। उसके बाद तुम्हें कोई भी वीडियो की जरूरत नहीं पड़ेगी देखने की, तुम लोग आराम से अपने पैसे का सही इस्तेमाल कर पाओगे और अपने लिए परफेक्ट कीबोर्ड खरीद पाओगे। और अंडर 3000 अगर कोई मैकेनिकल कीबोर्ड तुम सर्च कर रहे थे मेरी तरफ से, तो यार मैं बिल्कुल रिकमेंड करूंगा इस कीबोर्ड को तुम आप परचेस कर सकते हो। तो इसका जो बाय लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो को डाल दूंगा। और इस कीबोर्ड के यार 2 वेरिएंट आते हैं, जो मैंने परचेज किया है ये ब्लू स्विचेस वाला कीबोर्ड है, और इसका दूसरा वेरिएंट आपको ब्राउन स्विचेस में भी देखने को मिल जाएगा, तो मैं दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। इस वीडियो से रिलेटेड तुम लोगों को किसी भी तरह का क्वेश्चन है तो यार कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दिया करो, भाई ने बता कर कमेंट बॉक्स तुम्हारी है, तो जो मर्जी चाहे वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, मुझसे सवाल पूछो, भाई तुम्हारा हाजिर हो जाएगा जवाब के साथ, ठीक है। तो किसी भी तरह का डाउट है कमेंट बॉक्स में मुझे बता देना। और तुम लोग चाहते हो मैं तुम्हारे लिए किसी स्पेसिफिक टॉपिक पर वीडियो बनाऊं तो कोई दिक्कत नहीं है यार, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना वो टॉपिक, तुम्हारा भाई हाजिर हो जाएगा उस टॉपिक को वीडियो को लेकर। यार ये वीडियो पसंद आया, मेरी मेहनत पसंद आ रही है तुम लोगों को, तो वीडियो कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब, वीडियो कर देना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, और जो इस चैनल पे बेल आइकन है उस पर क्लिक करके उसको ऑल पे सेट कर लो, ताकि फ्यूचर में जो भी मेरे वीडियोस आने वाले हैं उनका नोटिफिकेशन तुम लोगों को सबसे पहले आ जाए। सो दैट्स इट, आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, टाटा बाय बाय एंड टेक केयर, कीप लर्निंग। I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that
and I are working here